हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम पूजा और आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। हम लोग आज बात करेंगे सर्कुलेटरी सिस्टम के ही एक टॉपिक के बारे में। सो लेट्स बिगिन विद द वीडियो। नाउ लेट्स टॉक अबाउट हार्ट साउंड्स। ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हर एक कार्डियक साइकिल जब कंप्लीट होती है, ये जो पूरा का पूरा कार्डियक साइकिल कंप्लीट होती है, तो उसमें क्या होता है, कम से कम 4 तरह के साउंड्स जो होते हैं वो प्रोड्यूस होते हैं। 4 साउंड्स आर बीइंग प्रोड्यूस्ड ओवर हियर, हर एक कार्डियक साइकिल के कंप्लीशन पे। बट किसी भी नॉर्मल हार्ट में सिर्फ 2 साउंड सुनाई देते हैं, फर्स्ट एंड सेकेंड। जो फर्स्ट और सेकेंड साउंड होता है हार्ट साउंड का, जिसको स्टेथोस्कोप के थ्रू सुना जा सकता है। जो फर्स्ट साउंड है, हम यहाँ पे पहले वो साउंड डिस्कस करेंगे। ये देखो यहाँ पे ये हार्ट साउंड बना हुआ है। अब ये जो हार्ट साउंड है, इसमें देखो एक ये पहला S1 है और दूसरा जो साउंड है वो S2 है। तो सिर्फ यही दोनों साउंड हम सुन सकते हैं। तो यानी ये जो 1 है वो S1 है और ये जो 2 है वो S2 है। ठीक है, तो ये जो S1 साउंड है ये पहला साउंड है, द फर्स्ट हार्ट साउंड, और इसको हम लब बोलते हैं। तब होता है जब एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स यानी कि एवी वाल्व्स कौन कौन से हैं, बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड। तो ये जब बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वाल्व्स क्लोज होते हैं तभी ये लब साउंड सुनाई देता है। ठीक है, और ये जो साउंड है लब साउंड यानी S1 साउंड की हम बात यहाँ पे कर रहे हैं, फर्स्ट साउंड की। तो ये क्या होता है, ये बड़ा ही लो पिच्ड साउंड है, प्लस ये सॉफ्ट होता है साउंड। ये वाला जो साउंड है ये रिलेटिवली लॉन्ग सुनाई देता है, लॉन्गर ड्यूरेशन का होता है और इसीलिए ये लब की तरह सुनाई देता है। LUB साउंड जो होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, लब डप। और ये कब होगा, ये जो साउंड सुनाई देता है हमें, ये सुनाई देता है हमें बिगिनिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन, दैट इज वेंट्रिकुलर सिस्टली। अब आप देखो ये वेंट्रिकुलर सिस्टली जब बिगिन कर रहा है तब हमें ये पहला साउंड सुनाई दे रहा है। तो ये देखो ये जो दोनों लाइंस हैं, इन दोनों लाइंस के ही बीच में, ये दोनों लाइंस के ही बीच में ये ड्रॉ किया हुआ है। तो ये कब हो रहा है, जब वेंट्रिकुलर सिस्टली जो हो रहा है वो स्टार्ट हो रहा है, अभी ये हुआ नहीं है। ये जो वाला फेज है ना, ये वाला यहाँ से यहाँ तक वाला, ये वाला पूरा फेज जो है ये वेंट्रिकुलर सिस्टली का फेज है। तो यानी ये जब लब साउंड हमें सुनाई दे रहा है उस समय यहाँ पे वेंट्रिकुलर सिस्टली होनी शुरू हुई है, अभी कंप्लीट नहीं हुई है। I think this is clear to you. Now the second sound. This is the second heart sound which is called as dup. ये कब होगा, ये होगा जब सेमील्यूनर वाल्व्स क्लोज होंगे। इट मीन्स कि चाहे वो साउंड लब हो या डप हो, दोनों ही सुनाई तभी देता है जब वाल्व्स क्लोज्ड होते हैं। यानी ये क्लोजिंग प्रोसेस जो होता है वाल्व्स का, उसी समय में हमें हार्ट का साउंड सुनाई देता है। क्लियर। एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व यानी बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड जब बंद होते हैं तो हमें पहला साउंड लब सुनाई देता है, और जब हमारा सेमील्यूनर वाल्व दैट इज एओर्टिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व, जब ये दोनों वाल्व्स क्लोज होते हैं तो उसको हम देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है, एओर्टिक एंड पल्मोनरी वाल्व जब क्लोज होते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टली के खत्म होते वक्त, तो हम उसको बेसिकली S2 फेज या फिर इसको हम डप साउंड बोलते हैं। ये आप यहाँ पे देखो, जैसे ही ये वेंट्रिकुलर सिस्टली खत्म हो रहा है, ये यहाँ पे मार्क कर रहा है ना वेंट्रिकुलर सिस्टली के खत्म होने का फेज। तो ये देखो ये यहाँ पे ECG वेव्स के थ्रू भी दिखाई दे रहा है, और यहाँ पे ये जो प्रेशर है, तो ये देखो यहाँ पे ये प्रेशर जो है वो ड्रॉप कर रहा है। जब ये प्रेशर ड्रॉप करना शुरू होता है, नीचे की तरफ आना शुरू होता है, उस समय क्या होता है, यहाँ पे बंद होते हैं सेमील्यूनर वाल्व्स। ठीक है, तो ये जो सेमील्यूनर वाल्व्स, यहाँ देखो एओर्टिक वाल्व क्लोज हो रहा है, तो ये जब एओर्टिक वाल्व और सेमील्यूनर वाल्व, पल्मोनरी एओर्टिक दोनों वाल्व्स जब क्लोज होते हैं तो उस समय आपको ये S2 फेज सुनाई देता है। यानी यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे वेंट्रिकल्स जो हैं वो क्या करने वाले हैं, वेंट्रिकल्स सिस्टली खत्म कर चुके हैं और ये एंटर कर रहे हैं इनटू द डायस्टली। क्लियर। यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ पे ये एंटर कर रहे थे सिस्टली में, वेंट्रिकुलर सिस्टली इनिशिएट हो रहा था और यहाँ पे वेंट्रिकुलर डायस्टली इनिशिएट होने जा रहा है, और इस समय आपको सुनाई देता है डप साउंड। जैसे यहाँ पे ये दोनों तो हमने पढ़ लिया ना कि ये दोनों वाल्व क्लोज जब हो रहे होते हैं तब की कहानी है। सेमील्यूनर वाल्व जब क्लोज होंगे तो आपको डप सुनाई देगा, और जब एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स क्लोज होंगे तब आपको लब सुनाई देगा। क्लियर। नाउ लेट्स डिस्कस अ वेरी वेरी क्रूशियल पार्ट ऑफ दिस कार्डियक साइकिल, दैट इज कार्डियक आउटपुट। ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। कार्डियक आउटपुट क्या होता है,
कार्डिक आउटपुट होता है वॉल्यूम ऑफ ब्लड पंप्ड पर मिनट बाय ईच वेंट्रिकल। क्योंकि ब्लड कहाँ से कौन पंप कर रहा है? ब्लड तो जो है हमारा, जो हम जो हार्ट बनाते हैं उसमें बेसिकली हम 4 चेम्बर्स में डिवाइड करते हैं। तो ये हमारा क्या है? लेफ्ट एट्रियम है, ये हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल है, ये हमारा राइट एट्रियम है और ये हमारा राइट वेंट्रिकल है। तो ब्लड जो होता है वो हमेशा पंप्ड आउट ऑफ द हार्ट जो होता है वो वेंट्रिकल्स के थ्रू होता है, चाहे वो राइट वेंट्रिकल हो चाहे वो हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल हो, राइट। तो कार्डिक आउटपुट जो है हम वो क्या कह रहे हैं कि वॉल्यूम ऑफ ब्लड पंप्ड आउट ऑफ हार्ट पर मिनट बाय ईच वेंट्रिकल। हर वेंट्रिकल से जितना वॉल्यूम ब्लड का पंप होता है 1 मिनट में, उसको हम बेसिकली कार्डिक आउटपुट बोलते हैं। क्लियर? कुछ कुछ चीजें ऐसी हैं जो हमें पता है ना। जैसे कि हमें क्या पता है कि 72 टाइम्स हमारा हार्ट जो है वो बीट करता है पर मिनट। 72 to 75 टाइम्स हम इसको लेके चलते हैं, ठीक है। तो 72 टाइम्स पर मिनट से फॉर एग्जांपल हमारा हार्ट बीट करता है, 72 टाइम्स पर मिनट हमारा हार्ट बीट करता है और उतना ही हमारा कार्डिक साइकिल हुआ। और इसका मतलब उतना ही हमारा हार्ट बीट भी है ना। हर एक मिनट में हमारा हार्ट जितनी बार बीट करता है उसी को हम कार्डिक साइकिल बोलते हैं। इससे क्या फाइंड आउट किया कि हमारा जो कार्डिक साइकिल का ड्यूरेशन होता है वो कितना होता है? ड्यूरेशन जो होता है वो हमने क्या कैलकुलेट किया था? वो हमने ड्यूरेशन कैलकुलेट किया था 0.8 सेकेंड्स। वो हमने कैसे कैलकुलेट किया था कि 72 टाइम्स या 75 टाइम्स हमारा हार्ट बीट करता है तो वो 60 सेकेंड्स में हमने इसको डिवाइड कर दिया था और हमें ये 0.8 सेकेंड्स के अराउंड मिल गया था। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है कि हर एक कार्डिक साइकिल में, एक जो कार्डिक साइकिल होता है उसमें यानी इस 0.8 सेकेंड में 70 ml ऑफ ब्लड जो होता है वो हार्ट से बाहर निकाला जाता है। वेंट्रिकल्स जो होते हैं वो 70 ml ऑफ ब्लड हार्ट से बाहर भेजते हैं एंड दिस ब्लड वॉल्यूम इज कॉल्ड एज स्ट्रोक वॉल्यूम। सो अगर हम कार्डिक आउटपुट का फॉर्मूला लिखें तो कार्डिक आउटपुट को मैं CO लिख देती हूँ। CO इज इक्वल्स टू कितना ml 1 मिनट में आता है, तो दिस इज इक्वल टू स्ट्रोक वॉल्यूम। स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है हमारा? ml पर बीट मल्टीप्लाइड बाय हार्ट रेट। और हार्ट रेट हमारा क्या होता है? वो हमारा होता है बीट्स पर मिनट। तो स्ट्रोक वॉल्यूम हमने अभी क्या बोला? हमारा स्ट्रोक वॉल्यूम है 70 ml पर बीट मल्टीप्लाइड बाय हमारा हार्ट रेट कितना है? 72 बीट्स पर मिनट। अब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको क्या मिलेगी वैल्यू? 5040 ml पर मिनट। सो दिस इज बेसिकली अप्रोक्सीमेटली 5 लीटर्स ऑफ ब्लड जो होता है हमारी बॉडी से पर मिनट मूव कर रहा होता है किसी भी एक नॉर्मल इंडिविजुअल में। सो ये हमारी जो बॉडी होती है दैट हैज ऑल द कैपेसिटी कि ये हार्ट रेट या फिर स्ट्रोक वॉल्यूम दोनों को क्या कर सकता है? ऑल्टर कर सकता है। अगर स्ट्रोक वॉल्यूम या फिर हार्ट रेट किसी को भी एक को ऑल्टर किया गया तो इट मीन्स हमारा कार्डिक आउटपुट जो होगा वो भी क्या होगा? वो भी वेरी करेगा। जैसे कि जो एथलीट्स होते हैं उनका जो कार्डिक आउटपुट होता है वो किसी भी ऑर्डिनरी मैन से क्या होगा? वो काफी ज्यादा होगा। क्लियर? तो आई होप आपको ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग लगी होगी और आपको ये सारी चीजें बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज डू लाइक माई वीडियो एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल, इट कीप्स मी बूस्टेड। सो तब तक के लिए अगर आपको कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो प्लीज ड्रॉप देम इन द कॉमेंट बॉक्स एंड टिल देन ऑल द बेस्ट, बाय बाय। Shine.